हाय गाइस, ये है टीम पुरानी किताब। मैं हूं अमान। मैं हूं मुकर्रम। दिस इज अशरफ गाइस। गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पीछे हमारा नया सेटअप अब तैयार है। अब आपको हमारी वीडियो में काफ़ी सारे नए ट्विस्ट और साउंड इफेक्ट पहले से भी ज़्यादा बेहतर और 3D में मिलेंगे। और क्या नाम है, वीडियो क्वालिटी भी बहुत बेहतर मिलेगी इस बार इंशाल्लाह। और कहानियां भी दिल दहला देने वाली है एकदम। इंशाल्लाह अब आपको वीडियोस में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। और आप जैसा कि जानते हैं नया साल आने वाला है, तो मेरी और मेरी टीम की तरफ से, हम सब की तरफ से विश यू वेरी very हैप्पी happy न्यू new ईयर। year। गाइस, बी सेफ, बी हैप्पी। अल्लाह हाफिज़। इस कहानी में 3D साउंड इफेक्ट का इस्तेमाल किया गया है। आपसे निवेदन है, इस कहानी के शुरू होने से पहले अपने हेडफोन्स या ईयरफोन ज़रूर लगा लें। आरिफ मेन गेट की तरफ भागा और जैसे ही गेट के पास पहुंचा तो मेन गेट एक जोर की आवाज के साथ बंद हो गया। आरिफ पास ही में बने एक स्टोर रूम की ओर भागा और अंदर से खुद को लॉक करके बैठ गया। पीयूष, आरिफ, अनिकेत और शुएब चारों दोस्तों ने मुंबई के सबसे हॉन्टेड प्लेसेस में से एक मुकेश टेक्सटाइल मिल में जाने की शर्त लगी। पहले आरिफ और शुएब की बारी थी। आरिफ और शुएब दोनों ही थोड़े डरपोक किस्म के इंसान थे, तो दोनों के लिए अंदर जाना थोड़ा मुश्किल था। डरते डरते दोनों मील में अंदर घुसे और उस पुराने टूटे फूटे मील के रिसेप्शन पर एक सेल्फी क्लिक की और फिर डरे सहमे कदमों से दोनों अंदर फैक्ट्री की ओर गए। पूरे मील में एक मौत के जैसा सन्नाटा छाया हुआ था। दोनों धीमे धीमे अंदर बढ़ रहे थे कि तभी उस मील में एक कंट्रोल रूम से आरिफ को किसी के हथौड़े से बार बार ठोकने की आवाज़ सुनाई, जो हर एक बार पहले से बढ़ती जा रही थी। दोनों डरते डरते आवाज़ का पीछा करने लगे और जब दोनों कंट्रोल रूम के दरवाजे तक पहुंचे तो वो आवाज़ अब दोनों को साफ साफ सुनाई दे रही थी। पूरी हिम्मत जुटाकर शुएब ने दरवाज़ा खोला तो पाया दरवाजे के पीछे ना तो कोई आवाज़ थी और ना ही वो जो इस वक्त आप सोच रहे हैं। दोनों की जान में जान आई और एक ठंडी सांस लेकर दोनों ने वहाँ पर एक सेल्फी क्लिक की और दोबारा मील में अंदर जाने लगे कि शुएब के पीछे से उसे एक आवाज़ सुनाई दी, पापा पापा, ये दोनों भी हमारी ही तरह मरेंगे ना। शुएब पीछे पलटा तो दूर से दूर तक कोई नहीं था। और जब शुएब ने आरिफ को बताया कि अभी अभी उसके साथ क्या हुआ था तो दोनों ने वहाँ एक पल रुकना भी गवारा नहीं समझा और उस मील से बाहर जाने लगे कि पीछे से किसी ने उन्हें रोकते हुए आवाज़ लगाई, ओए, कहाँ जा रहे हो तुम दोनों? अभी छुट्टी का टाइम नहीं हुआ। पलट कर देखा तो एक आदमी उनकी ओर चलता हुआ आ रहा था। चांदनी रोशनी में उस पर बिल्डिंग की पड़ती परछाई से बस उसके पैर ही नजर आ रहे थे। और जब उस परछाई से धीरे धीरे वो आदमी बाहर आया तो उस आदमी को देखकर आरिफ और शुएब दोनों का खून ठंडा पड़ गया, क्योंकि उस आदमी के कंधों पर उसका सर नहीं था। दोनों चीखते हुए वहाँ से मेन गेट की तरफ भागे और भागते भागते अचानक आरिफ का पैर किसी चीज़ से टकराया और आरिफ का सर जोर से ज़मीन से जा लगा। और जब कुछ देर बाद धीमे धीमे आरिफ की आँख खुली तो सामने पाया कि एक आदमी किसी सिक्योरिटी गार्ड की ड्रेस में आरिफ के सामने बैठा था, जिसने आरिफ से पूछा, यहाँ क्या कर रहे हो? तुम यहाँ काम करने वाले तो लग नहीं रहे। आरिफ ने होश में आकर जैसे ही इधर उधर देखा तो डर और हैरानी के साथ आरिफ की आंखें फैलकर चौड़ी हो गई, क्योंकि अब तक जहाँ पूरी मील में मौत के जैसा सन्नाटा छाया हुआ था, वहीं अब
चारों तरफ चहल पहल थी। और हर कोई अपने काम में लगा था। आरिफ ने उस गार्ड से पूछा, मेरा दोस्त कहाँ है? तो उस गार्ड ने आरिफ को हैरानी की निगाहों से और? देखते हुए कहा, या तो सिर्फ तुम मुझे बेहोश मिले। आरिफ ने उठकर शुएब को ढूंढना शुरू किया और एक के बाद एक हर एक कमरे में आरिफ तेजी से चलता हुआ शुएब को ढूंढ रहा था। डर और घबराहट दोनों आरिफ के चेहरे पर साफ साफ दिखाई दे रही थी। आरिफ के मन में इस वक्त बस दो ही सवाल चल रहे थे। पहला, शुएब इस वक्त जिंदा होगा भी या नहीं, और दूसरा कि अगर वो जिंदा है तो फिर वो आखिर गया कहाँ। ये जानने के लिए इस कहानी का दूसरा पार्ट देखना ना भूलें और जुड़े रहें पुरानी किताब के साथ।